नमस्कार मित्रों। कैसे हैं आप लोग। आप लोग को प्रतिदिन मैं कोई ना कोई आम या खास बीमारी के बारे में जानकारी देते रहता हूं और इसी क्रम में एक और समस्या बता रहा हूं। यह आम लोग को तो नहीं होता है, लेकिन बहुत सारे लोगों को इस तरह की समस्या होती है। उसको बोलते हैं टिनाइटस, कान में आवाज आने की समस्या। जिस व्यक्ति को कान में आवाज आने की समस्या उत्पन्न हो, हम लोग एक्यूप्रेशर में बहुत सारे बिंदु का प्रयोग करते हैं। आम आदमी को अगर 5-6 मैग्नेट बता दें या पॉइंट बता दें जहां पर कुछ बांधना है, वो नहीं बांध पाएंगे। इसलिए हम 1 या 2 बिंदु बताने का प्रयोग करने के लिए बोलते हैं कि अगर आप इसको करते हैं तो आपके कान में आवाज आने की समस्या, अगर इसको कुछ दिन लगाते हैं, बस ध्यान में रखना है कि वहां कान में देख लीजिएगा, कहीं कान का डॉक्टर से दिखा लीजिएगा, कहीं कान का चदरा तो नहीं फटा हुआ है या कान में गूंज नहीं है। अगर नहीं हो और समस्या नहीं जा रही है, उस स्थिति में अगर आप मेरे बताए हुए एक बिंदु का प्रयोग करते हैं तो कान में से आवाज आने की समस्या चली जाएगी। इसको बताने के पहले मित्रों, आप लोगों से आग्रह है कि जिन मित्रों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वह इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा बेल आइकन को दबा दे, ताकि जो भी नई जानकारी दूं वह आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके तथा इससे आप लोग अपने लाभान्वित हो और आम लोगों को भी लाभान्वित कर सके। मित्रों, जिनको कान में आवाज आने की समस्या है उनको क्या करना है, एक बिंदु है, देखिएगा, ये स्प्लीन 4 बिंदु है। ये हमारा मिडिल फिंगर के फर्स्ट ज्वाइंट के जस्ट ऊपर तलहथी के साइड में, यहां पर क्या करना है, बीचों बीच थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो यहां पर चाबी से या कोई चीज से हल्का सा प्रेशर दे देंगे। जहां मैं ब्लैक कलर लगाया हूं, ब्लैक कलर इंडिकेशन के लिए लगा रहा हूं, ब्लैक कलर यहां नहीं लगाना है। और उस पर क्या करना है आपको कि एक चना का दाना, क्योंकि चना का दाना इसलिए बताते हैं कि आप एक्सपर्ट नहीं है, पूरा इलाका कवरेज करेगा। जो एक्सपर्ट है वो मूंग, मेथी या मैग्नेट का प्रयोग कर सकते हैं। आप यहाँ क्या कीजिएगा, एक चना का दाना लेके ऐसे लगाकर और इसमें टेप मार दीजिएगा। इस जगह पर पेपर टेप में, ऐसा पेपर टेप आता है मार्केट में, ये 10-20 रुपए में मिलता होगा। अब कितना में मिलता है आप दुकानदार से जाके पूछिएगा, आपको वो बताएंगे। हर जगह हर चीज का अलग अलग रेट होता है। इसको क्या करना है कि दोनों हाथों के मिडिल फिंगर के जिस लोकेशन पर मैं बता रहा हूं, इस लोकेशन पर क्या करना है, इस तरह का लगाकर इस जगह पर टेप मार देना है। इसको जैसे ही प्रतिदिन आप अगर टेप मारते हैं और इसका प्रतिदिन प्रयोग करते हैं तो कुछ दिनों में आपके कान में आवाज आने की समस्या हो, आपके गला में कुछ फंसने की समस्या हो, चेहरा सूजन की समस्या हो, पेट में किसी प्रकार की समस्या हो, आप इसका प्रयोग करके देखिएगा। बहुत सारी समस्याएं जो आपकी शरीर की है वह धीरे धीरे कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।